औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि सब भाई खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और आसानियाँ बढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो आज मेरे पास है निसान डटसन। ये स्टार्ट नहीं हो रही, कोयलों के अंदर करंट नहीं आ रहा। तो एक दफ़ा इसे स्कैनर लगाते हैं, स्कैनर लगा कर फॉल्ट ट्रेस करते हैं। देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, इसका आरपीएम भी नहीं चल रहे इसके। एक दफ़ा हम स्कैन कर लेते हैं गाड़ी को, क्या फॉल्ट बता रही है। निसान डटसन सही आ रहा है मोबाइल कुछ नहीं आ रहा। एक दफ़ा मैं रोक लेता हूँ। यहाँ ये बस रीड फॉल्ट कोड ये आ रहा है। केम पोजीशन सेंसर सर्किट बैंक 1 P0340 केम सेंसर का कोड दे रहा है। मैं एक दफ़ा इस पर चेक कर लेता हूँ। बाहर की तरफ चलते हैं, लाइट ऑन कर लेते हैं। तो हम सेल्फ लगाते हैं, यहाँ चेक करते हैं करंट नहीं आ रहा। पहले मैंने चेक किया है, लोगों में करंट नहीं आ रहा। मैं आपको एक दफ़ा चेक करवा देता हूँ। फिर देख सकते हैं करंट नहीं आ रहा। बस लगाओ सेल्फ, बस देख सकते हैं करंट नहीं आ रहा। इसका केम सेंसर और नॉक सेंसर इसके अंदर ही आता है, डिस्ट्रीब्यूटर में इसके। एक दफ़ा उसकी मैं करंटें वगैरह चेक करता हूँ। लाइट ऑन कर लेते हैं, ग्रिप उतारो इसके। ग्रिप उतार ले, मैं करंटें चेक करूँ। इसमें एक चाबी स्विच आना चाहिए, 2 अर्थ आने चाहिए। टेस्ट दे। इग्निशन स्विच ऑन करो। ये देख सकते हैं स्विच ऑन किया, चाबी स्विच आ गया। स्विच बंद करो। ऑन करो, ये बंद हो गया। इग्निशन ऑन किया, इग्निशन की करंट आ गई। इग्निशन बंद करके बाहर आओ। अब इसमें 2 मर्द चेक कर लेते हैं। पॉजिटिव पे लगाओ। फिश को हाथ रख। ये 2 नंबर और 6 नंबर, 2 नंबर और 6 नंबर में इसके अर्थ हैं। ये 2 नंबर और ये 6। एक चाबी स्विच का करंट है। छोटे ग्रिप में जो सिंगल तार वाला है उसमें 24 स्विच पे करंट है। जो 6 वायर वाला ग्रिप है उसमें 2 अर्थ हैं। और इसकी डेल्को के अंदर ही केम सेंसर आता है। ये डेल्को जो लगी हुई है ना इसकी, इसे हम जल्दी से खोल लेते हैं, इसे चेंज करते हैं इंशाल्लाह। चेंज करके फिर आपको दिखाता हूँ। एक दफ़ा मैं चेंज कर लूँ, खोल लूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। और ये इसकी पुरानी वाली डेल्को है, ये मैंने बाहर निकाल ली है, देख सकते हैं। और नई वाली मंगवा ली है, वो हमने लगा दी है। बीच में आपको दिखाता हूँ। एक दफ़ा इसमें फिक्स कर दिया, देख सकते हैं। जहाँ से खोली थी वहीं पे लगा दी, लेकिन फिर भी ना थोड़ा सा गाड़ी में करंट किस टाइम आता था किस टाइम नहीं आता। फिर भी आप इसका ऊपर वाला कप खोल के ना, ये वाला कप खोल के अब फिक्स की हुई है। ये वाला कप खोल के ऊपर से ना टॉप पे रख के ना, 1 नंबर पे रख के आप फिट कर दें, इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। अब हमने डेल को फिक्स कर दिया। एक दफ़ा आपको चेक करवाता हूँ। सेल्फ लगाओ, प्लग देख।
लगाओ सर। ये देख सकते हैं, लगाओ सेल्फ, लगाओ। अल्हम्दुलिल्लाह फ्रंट भी आ गया और हमारी गाड़ी भी स्टार्ट हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पार्ट क्लियर हो गया, देख सकते हैं फ्रंट भी आ गया और हमारी गाड़ी भी स्टार्ट हो गई। गाड़ी बंद करो। लगाओ सर। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पार्ट क्लियर हो गया। इस डेल्को के अंदर ही प्रॉब्लम थी। गाड़ी बंद करो। जब भी आपका केम का और नॉक सेंसर का कोड आए तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी डेल्को ही में ही मसला है। डेल्को चेंज करेंगे, एक दफ़ा करंटें वगैरह चेक कर लें, चाबी स्विच और डोर चेक करके अगर करंटें पूरी हैं आपकी तो फिर आपको डेल्को चेंज कर देनी चाहिए। चेंज करेंगे इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। एक दफ़ा हम फिर स्कैनर लगा लेते हैं। पीरियड फॉल्ट कोड ये देख सकते हैं P0340 गेम पोजीशन सेंसर सर्किट बैंक 1। इसे हम रीसेट करते हैं। क्लियर फॉल्ट कोड कंप्लीट। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी अब स्टार्ट हो गई है। बस डेल्को का ही मसला था। अब देख सकते हैं इसके आरपीएम भी चल गए, पहले आरपीएम भी नहीं चल रहे थे। जब आपका केम का और नॉक सेंसर का कोड आए तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपकी इस डेल्को में ही प्रॉब्लम है। डेल्को चेंज करेंगे इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दुआ में याद रखिएगा। चैनल मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।